हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं आपका भाई तुषार। तो भाई स्वागत है एक और नई वीडियो में। तो जैसा कि आज आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, आज हमारा कंटेंट है बुलेट को लेके। तो भाई बुलेट में क्या है, अभी मैं इसकी आवाज़ सुना देता हूँ आपके। इसमें टैबिट की आवाज़ कैसे आ रही है कैसे नहीं आ रही। तो फिलहाल पहले मैं बता दूँ भाई, ये है अपना BS3 मॉडल और ये है अपना 2014 का मॉडल है। और चला देख लो कितनी दी है भाई, 33,000 के अप्रोक्स चल गई है बाइक हमारी। तो भाई पहले मैं दिखा देता हूँ भाई ने इसमें बैंड कौन सा लगा रखा है। बैंड C वाला लगा हुआ है, शॉर्ट बड़ा सेंसर लगा हुआ भाई। थोड़ी कंडीशन इस चक्कर में ऐसी है, ये खड़ी ज़्यादा रहती है बाइक, इस चक्कर में थोड़ा से रस्ट पकड़ लिया। तो भाई स्टार्टिंग में पहले भाई मैं इसको ओनर से मिला देता हूँ। और जतिन भाई बढ़िया भाई। और क्या है तो भाई पहले बताओ, इसमें टैबिट की आवाज़ कब से आ रही है? भाई, टाइम हो गया इसको, 2 साल हो गया एप्रोक्स किया ना मैं, लेकिन ध्यान इसमें कोई देता ही नहीं, ना पापा देते ना मैं देता, कुछ भी आती आने दो। अगर ज़्यादा ही आप इसके अंदर उंगल करोगे तो ज़्यादा आएगी इसके अंदर। तो भाई पहले एक बार आवाज़ सुना दो, टैबिट की आ कितनी रही है? भाई अब तो वैसे नॉर्मल ही है, आ नहीं रही वैसे तो ज़्यादा, कभी आती है कभी नहीं आती। एक बार सुना दो भाई, कैश कितनी आ रही है आवाज़? भाई बंद कर लो। अरे छोटो भाई रेस्ट। भाई हो सकता है वीडियो में कम कैप्चर हो रही हो, पर भाई की बुलेट में टैबिट में आवाज़ काफ़ी है। तो बुलेट में आवाज़ काफ़ी है भाई टैबिट में। तो भाई जैसे आवाज़ कर रही है तो आपने सोचा नहीं इसे कि मैकेनिक वगैरह पे दिखाऊं? दिखा दिया उन्होंने, ये बोला है कि अगर आप क्या नाम है ज़्यादा बहम पालोगे, करवाने को करवा लो, 3-4 हज़ार रुपये का भी खर्चा आ जाएगा इसके अंदर। लेकिन जिस तरीके से आप अगर नॉर्मल चलाओगे तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। 2-3 साल आराम से कह देगा यार। भाई तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बताऊं, वीडियो बनाने का मेन रीज़न जो है, जो ये टैबिट की आवाज़ आ रही है, अगर बहुत ही ज़्यादा आ रही है आवाज़, मतलब ये मान लो लग रहा है, पहले तो बता दूं मैं टैबिट होता क्या है। टैबिट भाई यहाँ पे 2 हाइड्रोलिक होते हैं, वो ऐसे करके इंजन ऑयल को ऊपर करते हैं, ठीक है। उसके नीचे टैबिट होता है और इसकी आवाज़ जो क्लिक क्लिक आवाज़ करता है वो टैबिट होता है। तो भाई उसके ऊपर क्या बोलते हैं, अगर ज़्यादा ही आवाज़ कर रही हो बाइक, लगता है कि भाई बहुत ही ज़्यादा रास्ते में खड़ी ना हो जाए, परेशान हो जाए, खड़ी कुछ नहीं होएगी, चलती रहेगी नॉर्मल। पर भाई अगर जितनी आवाज़ ये कर रही है, इतनी आवाज़ कर रही है, तो भाई इसको इग्नोर करो। मिस्त्री पे जाओगे, खामखा आपका इंजन खोल देगा, ऊपर का सारा हेड वेड सब खोल मारेगा इसका। पटाखे मत फोड़ो, अगर आप पटाखे फोड़ोगे तो इसमें दिक्कत होगी। पटाखे नॉर्मल जैसे बाइक चलाते हो वैसे चलाओ। ज़्यादा अगर तुम हवाबाजी करोगे, रेस दोगे या फिर क्या नाम है पटाखे फोड़ोगे ज़्यादा, तो भाई दिक्कत आएगी इसमें। वो 6 महीने भी नहीं चलेगी फिर तो। वो तो भाई फिर बात अलग हो जाएगी। तो भाई अगर इतनी आवाज़ है आपकी बुलेट में, तो बुलेट ओके है, बुलेट में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। अगर ज़्यादा ही आवाज़ कर रही है तो भाई लग रही है चल जाएगी तो चलाओ, कोई दिक्कत नहीं है, पर नॉर्मल तरीके से चलाओ, ठीक है ना। तो आज के वीडियो भाई इतना ही था बताने के लिए। ओके, हैव अ नाइस डे। भाई इसमें कितना बताया था उसने? खर्चा कितना बताया था? 3,000 से 3,500 रुपये के बीच में खर्चा आता है। हाइड्रोलिक अगर इसमें आवाज़ करती है ज़्यादा, तो अगर आपको नॉर्मल आवाज़ लग रही है तो आपको कोई करवाने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। ये जब होता है कि जब आपके कानों में या दिमाग में बैठ जाएगी, हाँ भाई बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, अब बिल्कुल भी नहीं बीत रही आप पे, तो आप इसे करवा लो सही। तो भाई देख लिया, ओनर जो ओनर ही बता रहे हैं जिनकी बुलेट है वो ही इतना इग्नोर कर रहे हैं। तो भाई आपकी बुलेट भी कर रही है तो आप भी इग्नोर करना, ठीक है। ओके।